Hello student, you are welcome in online study. Today we learn standard 7 subject science, lesson number 5 food safety. What is food safety? This lesson we learn about food safety and protection. There is a table. See the table and complete this table. Serial number, food source, nutrients obtained, function in bodies. There is a food source, jowar, wheat, millet, and bajra, rice. Nutrients obtained from this, carbohydrates, function in body, providing of energy. Second number, beans and pulses. Nutrients obtained, proteins, function on in body, growth and development of body, repairing wear and tear of the body. Third number, oil, ghee, etc. Nutrients obtained, fats, function in body, providing energy. Number fourth, fruits and vegetables. Nutrients obtained, vitamins and minerals, function in body, gives immunity and assistance. इस तरह से एक टेबल है जिसको कि आपको कंप्लीट करना है. कंप्लीट द टेबल दिया गया है. इसमें जो है फूड का सोर्स दिया गया है, न्यूट्रिएंट्स क्या मिलता है और फंक्शन बॉडी कौन से काम करते हैं. तो हमने इसको देखा टेबल को, अभी देखेंगे फूड स्पॉयलेस. फूड स्पॉयलेस फूड कैसे नुकसान होता है, कैसे फूड खराब होता है, इसके बारे में. ऑल कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ फूड, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स, प्रोटीन्स, विटामिन्स, मिनरल्स, fibers and water are necessary for the proper growth of the body. We get these nutrients from food materials like wheat, jowar, pulses, rice, vegetable, fruits, etc. However, what will happen if these food materials are infested by insects or spoil in any way? ये सारी चीजें हमारी जो है body के लिए लगती हैं, जरूरी हैं. अगर ये जो है इन्फेक्टेड हो गई इंसेक्ट से या स्पॉइल हो गई, खराब हो गई, तो हमारे ऊपर क्या, हमारी बॉडी पर इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा. इफ दीज फूड मटेरियल आर इन्फेक्टेड बाय इंसेक्ट्स आर स्पॉइल इन एनी वे देम सच फूड इज नॉट सेफ फॉर द ईटिंग. अगर ऐसा कुछ हुआ तो ये जो है हमारे खाने के लिए सेफ नहीं रहेगा. या फिर कुछ जो है कुछ पिक्चर दिखाए जा रहे हैं फूड स्पॉइलेज हो रहा है. या फिर फर्स्ट पिक्चर देयर इज रेड सम, देयर इज ए वेंडर्स, देयर इज सम स्पॉइलेज ऑफ फूड वी आर सीइंग. नेक्स्ट स्लाइड. फूड स्पॉइलेज कैसे होता है, सड़ता गलता है, नुकसान कैसे होता है, इसको देखेंगे. द फूड स्टफ वी कंज्यूम वेदर ऑफ एनिमल और प्लांट सोर्स must be of best quality, otherwise we may fall prey to diseases or illness. Food is said to be spoiled if there is a change in the color, odor, texture, quality, taste, and there is a loss of its nutrients content. जैसे अगर इसमें changes होता है तो food नुकसान होता है, उसके nutrients चले जाते हैं. तो यहाँ पे observe करिए. Which fruits in the picture appear to be good or to the eat and why? फिर कुछ पिक्चर दिए गए हैं, see the picture and जो है observe which fruits good food in this picture. Which fruits in this picture appear to be good to eat and why? कौन सा खाने के लिए अच्छा है, कौन सा खराब है, क्यों? देखते हैं. Various kinds of changes occur in food materials. For example, fruits turn black or changes taste, meats become sour or peanuts become rancid. All these changes occur due to factors within the food materials. Often food grains etc. produced in farms are damaged due to various reasons like improper handling, improper storage, improper transportation etc. Some food stuff like meat and milk are either acidic or alkalic
They may get spoiled due to chemical reaction and contact with metals. Sometimes foodstuff may be spoiled due to contamination by microorganism or insect from the surrounding air, water or soil. इस तरह से अनेक कारण होते हैं जिससे जो कि हमारा फूड जो है नुकसान होता है, उसमें जो है एयर के कारण, वाटर के कारण, सॉइल के कारण इंसेक्ट भी आ सकते हैं, इस तरह से फूड का नुकसान होता है। कैन यू गिव सम अदर एग्जांपल्स के हम इस तरह से कुछ और भी चीज़ें देख सकते हैं कैसे फूड स्पॉयल होता है, तो देखेंगे तो और मालूम पड़ेगा। फूड वेस्टेज कैसे होता है, हाउ एंड वेयर इज फूड वेस्टेज, फूड का नुकसान कैसे होता है, हाउ एंड वेयर द फूड वेस्टेज कहाँ और कैसे होता है। With the help of science and technology, India has shown great progress in the production of various food stuff like cereal, fruits, vegetable, fish, as well as milk and milk products. Even so, many people in our country and all over the world face the problem of hunger. Many do not get even one meal a day. Hence, it is our duty to prevent wastage of food wherever it takes place. तो इस तरह से हमारे इंडिया में, देश में बहुत सारा फूड पैदा होने लगा है साइंस एंड टेक्नोलॉजी का यूज करके, फिर भी बहुत सारे लोग भूखे रह जाते हैं। तो क्यों रह जाते हैं, इसके लिए हमें जो है फूड को प्रोटेक्ट करना है, वेस्टेज को रोकना है, कहीं भी वेस्ट हो रहा है तो देखते हैं फूड वेस्टेज कैसे कैसे होता है। क्वांटिटी वेस्टेज ऑफ फूड, फर्स्ट वन इज क्वांटिटी वेस्टेज ऑफ फूड। रॉन्ग मेथड्स ऑफ फार्मिंग like hand sowing of seeds, inadequate threshing, improper storage and wrong methods of distribution are some reasons for quantity wastage of food. Besides, much food is wasted as a result of the custom of offering and serving too much food to guests at traditional feasts or banquets. Had it not been wasted, all this food could have met the need of many others. इस तरह से तमाम कारण हो सकते हैं जिसके कारण फूड वेस्ट होता है, तो उसको रोकने हमारा कर्तव्य हो जाता है। फिर है क्वांटिटी वेस्टेज ऑफ फूड, क्वालिटी वेस्टेज ऑफ फूड, क्वालिटी कैसे वेस्ट होता है। यूजिंग रॉन्ग मेथड्स ऑफ प्रोटेक्टिंग फूड, एक्सेसिव यूज ऑफ फूड प्रिजर्वेटिव, ओवर कुकिंग, वॉशिंग द वेजिटेबल्स आफ्टर कटिंग देम, मिस हैंडलिंग of fruits like grapes and mangoes, miscalculation of the time required to the transport food from producers to consumers are some of the causes of qualitative wastage of the food. इस तरह से क्वालिटी पर भी इफेक्ट पड़ता है, क्वालिटी खराब हो जाती है फूड्स का। तो इस तरह से हमने देखा क्वांटिटी का नुकसान होता है क्वांटिटी में, और क्वालिटी दोनों तरह से फूड का वेस्ट होता है, इसका प्रोटेक्ट करना हमारी ड्यूटी है। नेक्स्ट देखेंगे What can we do to prevent food wastage and spoilage? हम इसको बचाने के लिए क्या कर सकते हैं? First one, serve yourself only as much as you can eat. Second one, avoid overcooking food. Third one, avoid throwing away leftover food. Reuse it in a proper way. Fourth one, buy only as much as grain, vegetables, fruits, milk, etc. as you need. Avoid the temptation to make excessive purchases. Fifth one, store grains and other perishable food stuff like vegetables, fruits, milk, etc. using proper method. Six, check the expiry date of the bottle, canned, packed food and use within that time. Seven, eat all the food that you have served yourself. इस तरह से हम फूड को नुकसान होने से, वेस्टेज होने से, स्पॉइल होने से बचा सकते हैं। 16th अक्टूबर वर्ल्ड फूड डे, to work towards food security and avoid food wastage. इस तरह से फूड को सुरक्षा के लिए अवॉइड करने के लिए 16 अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे भी जो है सेलिब्रेट किया जाता है। नेशनल इंस्टीट्यूशंस भी हैं इसके लिए, फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, दिस इज ए गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन दैट कंट्रोल प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फूड एंड ड्रग्स बाय देयर स्टैंडर्डाइजेशन Food Safety and Standardization Authority of India, FSSAI, has been established as per the Food Safety and Standardization Act 2006. इस तरह से जो है गवर्नमेंट भी
फूड पर कंट्रोल करती है कि नुकसान ना हो, स्टैंडर्ड चीजें ही मार्केट में आप बिकें ताकि लोगों का जो हेल्थ है बराबर रहे। नेक्स्ट है फूड प्रिजर्वेशन, फूड को कैसे हम सुरक्षित रह सकते हैं। यूज ऑफ वेरियस प्रिजर्वेटिव्स टू प्रिवेंट फॉर ए लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम फूड स्पॉइलेज ड्यू टू इंटरनल फैक्टर्स इज कॉल्ड फूड प्रिजर्वेशन। इस तरह से भोजन को, फूड को हम सुरक्षित रख सकते हैं। तो मेथड्स ऑफ फूड प्रोटेक्शन कौन कौन से मेथड्स हैं। फर्स्ट वन फ्रीजिंग, बायोलॉजिकल एंड केमिकल रिएक्शंस इन फूड मटेरियल्स आर स्लोड डाउन एट द लो टेम्परेचर, एज ए रिजल्ट फूड रिमेन्स इन गुड कंडीशन फॉर ए लॉन्गर ड्यूरेशन। दैट इज वाई रेफ्रिजरेटर आर यूज इन द किचन। इस तरह से किचन में हम फ्रिज का उपयोग, रेफ्रिजरेटर का उपयोग करके फूड को लॉन्ग टाइम तक हम जो है सुरक्षित कर सकते हैं। नेक्स्ट है स्मोकिंग, स्मोकिंग फूड इज प्रिजर्व विद द हेल्प ऑफ ए स्मोक, एल्यूमिनियम फॉस्फाइड इज यूज इन दिस मेथड। ऐसे स्मोकिंग करके भी फूड को लॉन्ग टाइम तक सुरक्षित किया जा सकता है। यूज ऑफ इंसर्ट गैस, नाइट्रोजन गैस इज फिल्ड इन एयर टाइट पैकेट ऑफ पोटैटो वेफर्स एंड अदर फूड प्रोडक्ट्स, दस प्रिवेंटिंग द ग्रोथ ऑफ फंगस एंड इंसेक्ट इन देम। इस तरह से जो है यूज गैस का यूज करके जो है लॉन्ग टाइम तक वेफर्स पोटैटो को हम सुरक्षित कर सकते हैं या करते हैं। यूज ऑफ इंसेक्टिसाइड्स, यूज ऑफ इंसेक्टिसाइड्स क्या है, वेलाथियन इज स्प्रेज ऑन द गनी बैग्स कंटेनिंग फूड ग्रेन्स में रखे, फूड ग्रेन्स जो होता है बैग में रखा रहता है, तो बैग के ऊपर हम वेलाथियन स्प्रे करके भी उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं। यूज ऑफ प्रिजर्वेटिव्स का, यूज ऑफ प्रिजर्वेटिव यूज करते हैं कौन सा, नेचुरल प्रिजर्वेशन एंड केमिकल प्रिजर्वेशन। फर्स्ट इज नेचुरल प्रिजर्वेशन, व्हाट इज नेचुरल प्रिजर्वेशन, सम नेचुरली अवेलेबल मटेरियल्स लाइक सॉल्ट शुगर ऑयल आर यूज एज ए प्रिजर्वेटिव्स इन पिकल्स जाम मुरब्बा पेठा एक्सेट्रा। केमिकल प्रिजर्वेटिव्स, व्हाट इज केमिकल प्रिजर्वेटिव, एसिटिक एसिड विनेगर, सिट्रिक एसिड सोडियम बेनाजोट एंड सम नाइट्रेट एंड नाइट्रेट सॉल्ट आर सम एग्जांपल ऑफ केमिकल प्रिजर्वेटिव्स। दे आर यूज इन सॉस जेली जाम्स एंड इन पैक पैक रेडी टू कुक वेजिटेबल्स एंड रेडी टू ईट फूड्स एक्सेट्रा। दीज प्रिजर्वेटिव्स कीप द फूड सेफ फॉर ए वेरी लॉन्ग ड्यूरेशन। इस तरह से केमिकल का यूज करके भी फूड को लंबे समय तक प्रिजर्व किया जा सकता है। नेक्स्ट है इरेडिएशन, इरेडिएशन इन दिस मेथड फूड इज एक्सपोज टू आयनोजेनिक रेडिएशन सच एज हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स इमिटेड बाई एक्सीलेटर्स, एक्सरे, गामा रेज इमिटेड बाई रेडिएटिव्स आइसोटोप्स एक्सेट्रा। दिस प्रोसेस डिस्ट्रॉय द माइक्रोब्स इंसेक्ट एक्सेट्रा। सेल्फ लाइफ ऑफ फ्रूट्स इंक्रीजेज ड्यू टू इंक्रीज इन रिपेनिंग पीरियड्स, द सेल्फ लाइफ ऑफ पोटैटोज एंड ओनियंस इंक्रीजेज ड्यू टू स्लो डाउन स्प्राउटिंग। इस तरह से हम रेजिस्ट्रेशन का यूज करके फूड को प्रोडक्ट कर सकते हैं, प्रोटेक्ट कर सकते हैं लंबे समय तक। पस्टराइजेशन, पस्टराइजेशन व्हाट इज पस्टराइजेशन, दिस मेथड इन्वॉल्व हीटिंग द मिल्क और अदर सिमिलर फूड स्टेप अप टू ए सर्टेन टेम्परेचर, मिल्क एट 80 डिग्री सेल्सियस फॉर 15 मिनट्स एंड कूलिंग इट क्विकली। दिस डिस्ट्रॉय द माइक्रोब्स प्रेजेंट इन द मिल्क एंड इट कीप्स फॉर ए लॉन्गर ड्यूरेशन। इस तरह से मिल्क को पस्टराइज करके लंबे समय तक रखा जाता है जिसका कि यूज किया जाता है। डू यू नो इन महाराष्ट्र इरिगेशन प्लांट्स हैव बीन इंस्टॉल एट ए लासलगांव फॉर ए ओनियन एंड पोटैटोज एंड एट नवी मुंबई फॉर ए स्पाइस एंड कंडीनमेंट। इस तरह से महाराष्ट्र में जो है कुछ इरिगेशन प्लांट्स लगाए गए हैं जिसके द्वारा की फूड को प्रोटेक्ट किया जाता है। ग्रेट साइंटिस्ट द माइक्रोबायोलॉजिस्ट लुईस पाश्चर डेवलप द टेक्निक्स ऑफ प्रिजर्विंग द क्वालिटी ऑफ फूड बाई रेजिंग इट्स टेम्परेचर टू प्रिवेंट माइक्रोबायल ग्रोथ इन द फूड। उन्होंने इसको जो है डेवलप किया है मस्टराइजेशन का। फूड अल्ट्रेशन, फूड
What is food alteration? Complete this table. Milk alteration. Milk में क्या डालते हैं? Water, red chili powder. इस तरह से हम जो है चीजें इसमें डाल करके कलर डाल देते हैं. Seeds of papaya जो है आइसक्रीम. इन सब चीजों में जो है कुछ चीजें अनावश्यक मिला करके जो है हम इसको अल्ट्रेशन करते हैं, मिलावट करते हैं. तो द हेल्थ ऑफ द पीपल यंग एंड ओल्ड पुअर रिच इज इंडेंजर्ड इंडेंजर्ड बाई फूड अल्ट्रेशन. डिफरेंट टाइप्स ऑफ अल्ट्रेशन इफेक्ट आवर हेल्थ इन डिफरेंट वे. सम अल्टरेंट्स काज अबडामोनल डिस्कम्फर्ट आर पोस्टिंग पॉइजनिंग वाइल सम में इफेक्ट द फंक्शनिंग ऑफ सम ऑर्गन्स इन कंज्यूम ओवर ए लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम आर इवन काज ऑफ कैंसर. इस तरह से हम मिलावट वाली चीज़ों को अल्ट्रेशन वाली चीज़ों को ज़्यादा समय तक खाएंगे तो हमारी बॉडी पर बुरा इफेक्ट पड़ता है. इससे कैंसर जैसी बीमारी भी हो सकती है. फूड इज अल्टरेटेड इन दिस वे टू. इस तरह से कुछ चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं कि इस तरह से अल्टरेट करते हैं. रिमूवल ऑफ सम इम्पोर्टेंट कंपोनेंट ऑफ फूड एग्जाम्पल रिमूवल ऑफ फैट कंटेंट्स ऑफ मिल्क एसेंस ऑफ क्लोव्स गार्डामम्स एक्सेट्रा. सेकेंड मिक्सिंग ऑफ ए लो क्वालिटी इनडेडिएबल और चीपर मटेरियल और हार्मफुल कलर विद द फूड. थर्ड मिक्सिंग ऑफ सम हार्मफुल मटेरियल्स लाइक स्मॉल स्टोन्स फाइन सैंड आयरन फीलिंग यूरिया डंग ऑफ हॉर्स सॉडस्ट एक्सेट्रा. इस तरह से इन सब चीज़ों का उपयोग करके जो है अल्ट्रेशन करते हैं, फूड में जो है मिलावट कर देते हैं जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत ही नुकसानदायक होता है जो है. तो फूड अल्ट्रेशन हम कैसे पहचानेंगे? फूड अल्ट्रेशन हाउ विल यू फाइंड आउट इफ फूड हैज बीन अल्ट्रेटेड. अल्ट्रेटेड है जो है इसमें मिलावट किया है नहीं किया है, कैसा हम इसको टेस्ट कर सकते हैं? तो सी द टेबल फूड मटेरियल अल्ट्रेट टेस्ट एंड कंक्लूजन. हम टेस्ट कर सकते हैं. फर्स्ट वन मिल्क. मिल्क में वाटर मिला है कि नहीं इसको जानने के लिए हम क्या टेस्ट करेंगे? पुट ए ड्रॉप ऑफ मिल्क ऑन ए ग्लास स्लाइड एंड स्लाइटली इंक्लाइन इट टू द स्पीड ऑफ ड्रॉप. कंक्लूजन इफ द स्पीड बार्स ऑफ मिल्क डज नॉट अपीयर मिल्की वाइट वाटर मस्ट हैव बीन एडेड टू इट. इस तरह से हम जान सकते हैं कि इसमें वाटर मिला है या नहीं. रेड चिली पाउडर इसमें ब्रिक डस्ट मिला देते हैं. रेड चिली पाउडर में ईट का चूर्ण ब्रिक डस्ट मिला है कि नहीं इसके लिए हम क्या टेस्ट करेंगे? टेक ए स्पून फुल ऑफ चिली पाउडर इन ए बीकर और एड वाटर अप टू हाफ ऑफ द बीकर स्टीर इट एंड लीव इट undisturbed for a few minutes. Conclusion क्या देखेंगे? If a red layer is seen settle at the bottom of the beaker, it must have been alterated with the brick dust. इस तरह से हमें मालूम पड़ जाएगा कि जो है brick dust है कि नहीं है. Next है turmeric powder, metani yellow. इसमें color डाल देते हैं कि मिला है कि नहीं. तो take a pinch of turmeric powder in a test tube. Add a small quantity of water to it. Shake the mixture and add a few drops of cone HCl. Conclusion: the mixture becomes red on addition of cone HCl, and the red color does not disappear if metani yellow is present. इस तरह से इसमें जो मिलावट है कि नहीं हम जान सकते हैं. रवा रवा जो हम खाते हैं. फाइन आयरन फिलिंग्स इसमें जो है लोहे की टुकड़े डाल देते हैं बुरादे लोहे की. फाइन आयरन फिलिंग्स है कि नहीं इसको जानने के लिए पास ए मैग्नेट थ्रू द रवा. तो रवा के पास जो है मैग्नेट लेकर के जाएं तो हमें मालूम पड़ेगा. कंक्लूजन आयरन फिलिंग्स अडेट्स टू द मैग्नेट. अगर इसमें आयरन होगा तो मैग्नेट से चिपक जाएगा. इस तरह से मालूम पड़ जाएगा कि इसमें जो है मिलावट किया गया है कि नहीं. तो इस तरह से मिलावट उसी चीज़ों से हम जान सकते हैं तो मिलावट है कि नहीं और हमें कैसे हम फूड को प्रोटेक्ट कर सकते हैं ये सब देखा हमने. और मिलावट है कि नहीं वो भी देखा. मिलावट को कैसे जान सकते हैं इसको देखा. इस तरह से हमारा लेसन फिनिश होता है.
इसको नॉलेज से नहीं पे स्टॉप करते हैं।